दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने अपने जॉन डियर ट्रैक्टर के गियर बॉक्स और मेन टायर को बना के रेडी कर लिया था और आज हम इसके स्टीयरिंग सिस्टम को बनाने वाले हैं। और सच में गाइस आप देख सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा मूवमेंट कर रहा है। कमाल की बात तो ये है गाइस कि हम अगर इतना बड़ा बॉक्स इसके टायर के नीचे रख देते हैं फिर भी इसका बैक टायर एकदम स्टेबल रखता है। और वही गाइस अगर इस बॉक्स को हम इसके बैक टायर के भी नीचे रख देते हैं तो इसका फ्रंट टायर एकदम स्टेबल रहता है। और गाइस ये बहुत ज़्यादा मजबूत बना है क्योंकि इसमें हम ये मेटल का सर्वो मोटर यूज किया हूँ। तो इसे मैंने कैसे बनाया है चलिए इस वीडियो में देख लेते हैं। और गाइस अभी तक आपने इसका फर्स्ट पार्ट की वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसे भी देख लेते हैं।